बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं कहवा बनाने लगी हूँ। आजकल नज़ला ज़ुकाम खांसी बहुत चल रहा है, तो उसके लिए ये बेहतरीन और बहुत कम चीज़ों के साथ, ये लेमन के ऊपर मैंने जो छिलके हैं उसको काट लिया। 3-4 लौंग ले लें और ये अदरक के टुकड़े ये डाल के इसको अच्छी तरह बॉयल कर लें। ये जो है दरमियानी, ये देखें मैं मीडियम आंच काट देती हूँ ताकि हल्की आंच पे कम से कम 5-6 मिनट इसको बॉयल होने दे, अच्छी तरह इन चीज़ों का अरक निकल आए। आजकल गले बहुत ख़राब हैं, तो घर में ये हर घर में होती है, तो लाजमी ये बना के आप पिए, बहुत इससे फ़ायदा होगा। ये 1 लेमन का मैं जूस निकालने लगी हूँ, ये भी इसमें बाद में डलेगा। ये लें जी, ये 5-6 मिनट हो गए, पक गया बहुत अच्छी तरह। इसका ये देखें जूस भी इसमें से निकल आया। अब मैं ड्रेन करके मैं आपके सामने डालती हूँ और लेमन का जूस भी डालती हूँ। ये लें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लेमन का मैंने जूस निकाला हुआ है, ये भी इसमें डाल देती हूँ और मिक्स कर लेते हैं। ये गरम गरम आप पिए, बिल्कुल चाय की तरह, आराम से कहवे की तरह आप पिए, बहुत आपको अफादियत होगी। मेरे चैनल पकवान को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। अल्लाह पाक आपको अपने नेक इरादों में कामयाब करें।